बेआईन निशा कारबार पर्दाफाश गुमर खोलिला बलांगीर पुलिस। पुलिस कब्जारे थिबा ही व्यक्ति जनक हेउछंती कफ सिरफ माफिया सानो नेगी। सानो नेगीर इशारा रे चलीथिला निशा कारबार। रायपुर बलांगीर दे ओडिशा रे निशा कारबार काया विस्तार करिथिला ए कफ सिरफ माफिया। पुलिस ए माफिया को भुवनेश्वर गिरफ करिछि। सानो नेगी भुवनेश्वर थिबार आमे बिना सूत्र खबर पेलु ट्रैकिंग कलु। ट्रैकिंग कला परे ताको आमे पाइलु भुवनेश्वर। बलांगीर गत किछि मास धरी चलीथिला ए कला कारबार। गत मार्च 8 तारिख रे कफ सिरफ माफिया गाड़ी उपरे चढ़ऊ करिथिला पुलिस। विपुल परिमाणर कफ सिरफ जबत करने सहित 5 जन को गिरफ करिथिला पुलिस। हेले खसी जाइथिला मास्टर माइंड सानो नेगी। ए गिरफ्तारी परे पुलिस को मिलिथिला लीड। आ एहा को धरी मास्टर माइंड सानो नेगी आ तार सहयोगी प्रशांत खेती पाखरे पहुंचीथिला पुलिस। गुरुत्वपूर्ण कथा होची सानो नेगीर संपर्क गैंगस्टर राजा आचार्य सहित थिला बोली सूचना देछि पुलिस। ह्यूज क्वांटिटी कफ सिरप धरा पड़ा जो कोडेन कंटेंट एस्कप कफ सिरप जोटा रेलवे स्टेशन रू अनलोड होकर से आसूला बलांगीर सहर को बिक्री होगा उद्देश्य स्कर्पियो और टाटा एस जबत होता और से 5 जन व्यक्ति गिरफ होकर कोर्ट मध्य फरार होते। संबलपुर बरगढ़ बलांगीर आखपाख अंचल में बेधड़क चलीथिला एक कफ सिरफ निशा कारबार। एपरिक गत वर्ष नवेम्बर 28 रे निशा कारबार को केंद्र करी जड़े पान दोकानी को हत्या करा जायतिला। आउ निशा खाई मध्य किछि माफिया घटाइथिले आउ एक हत्याकांड। एई दुईटी हत्याकांड परे कफ सिरफ माफिया को खोजुतला पुलिस। शेष में पुलिस को मिलिथिला सफलता। बलांगीर ज्योत्स्ना रानी दास को रिपोर्ट, कनक न्यूज।